हेलो दोस्तों, आज मैं आपको पावर प्लग के कनेक्शंस बताऊंगा। ये सिंपल कनेक्शन है, किस तरीके से आप कनेक्शन कर सकते हैं इसके। दोस्तों इसमें 3 पॉइंट होते हैं, 1 2 3। ये N जिस पे लिखा हुआ है ये न्यूट्रल है, L जिस पे लिखा हुआ है ये फेज है, और E जिस पे लिखा हुआ है ये अर्थ है। तो हम न्यूट्रल की वायर लगा लेते हैं। और फेज की वायर, ये फेज में हमने फेस की वायर लगा ली। L लिखा हुआ है, इस पर फेस की वायर लगेगी। अच्छा, भाग घरों में अर्थ अगर डला हुआ होता है तो इसमें जो है E जिस पे लिखा हुआ है इसमें अर्थ की वायर लग जाती है। लेकिन अक्सर घरों में अर्थ नहीं लगा हुआ होता, तो हमें ये 2 वायर की ज़रूरत होती है, एक फेस की एक न्यूट्रल की। तो ये हमारा बोर्ड इस तरीके से लग जाता है, सिंपल। दोस्तों आपको मेरी वीडियो अगर अच्छी लगी तो इसको लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।